हेलो दोस्तों, कैसे सब? आशा होंगे आप लोग अच्छे होंगे। आज दोस्तों मैं अनबॉक्सिंग का फर्स्ट वीडियो है। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को ज़्यादा देने के लिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज दोस्तों मैं अनबॉक्सिंग का फर्स्ट वीडियो। आज हम एक वायरलेस माइक बोल है। सिंपली आपको वायरलेस माइक की अनबॉक्सिंग करके सिंपली आप आज आपको बताएंगे। तो सिंपली सबसे पहले पासवर्ड को खोल लेते हैं। देखिए तो इस तरह से आपको एक बॉक्स में माइक मिल जाएगा। सिंपली हम माइक को खोल लेते हैं। सिंपली आप देखिए सिंपली आपको इसमें एक माइक मिल जाएगा। फिर माइक को कनेक्ट करने के लिए आपको इसमें एक रिसीवर मिल जाएगा माइक के साथ। और माइक को सिंपली आपको लैपटॉप पे कनेक्ट करने के लिए सिंपली आपको इसमें लैपटॉप केबल भी इसके साथ मिल जाएगी। और माइक को सिंपली आपको आईफोन से कनेक्ट करने के लिए आपको इसके साथ आईफोन केबल इसके साथ आपको मिल जाएगी। और सबसे बड़ी बात, माइक को चार्ज करने के लिए सिंपली आपको इसमें टाइप एक चार्जर केबल इसके साथ आपको मिल जाएगी। वीडियो को ज़्यादा देने के लिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सिंपली अपने माइक वगैरह को चार्जर वगैरह कर लिया है तो सिंपली आपको माइक को कनेक्ट करके बता देगा सिंपली माइक किस प्रकार से चलता है, किस प्रकार की माइक की आवाज़ आती है। सिंपली आपको इस को सिंपली अपनी चार्जर केबल में लगा लेना है। लगाने के बाद सिंपली आप देख लीजिए माइक ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा। तो सिंपली अगली बार माइक। हेलो दोस्तों, कैसे सब? आशा होंगे आप लोग अच्छे होंगे। आज दोस्तों मैं अनबॉक्सिंग का वीडियो। ये सिंपली आवाज़ माइक से रिकॉर्डिंग की। सिंपली आप देख सकते हो माइक की आवाज़ और मोबाइल की आवाज़ में कितना बड़ा डिफरेंस है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना। अगर चैनल पर पहले बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना। आपके भाई ने बड़े प्यार से मैंने से बनना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।